फिजिक्स कंप्लीट करने के बाद में हम देखते हैं अभी केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में सबसे पहले देखते हैं पदार्थ। पदार्थ क्या होता है? पदार्थ आमतौर पर तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। ये हमें पता ही है। आजकल पदार्थ की दो अन्य अवस्थाएं भी चर्चा में हो रही हैं। पहला है प्लाज्मा, अत्यधिक क्रियाशील है और अत्यधिक उत्तेजित कण युक्त आयनित गैसें होती है, तो ये प्लाज्मा है। और एक बोस आइंस्टीन कंडेंसेट या बीईसी अत्यधिक कम घनत्व के साथ न्यूनतम तापमान वाली गैस है। तो ये दो तरह के पदार्थों की चर्चा आजकल हो रही है। क्वथनांक क्या होता है? वह तापमान जिस पर कोई द्रव वाष्प में परिवर्तित हो जाता है उसे हम कहते हैं क्वथनांक। जैसे जल का क्वथनांक कितना होता है? जल का क्वथनांक होता है 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस। और क्वथनांक अगर जल के अंदर अशुद्धियां बढ़ जाती हैं तो क्वथनांक क्या हो जाएगा? घट जाएगा। यही कारण है कि समुद्र जल का जो क्वथनांक है शुद्ध जल के क्वथनांक से अधिक होता है, क्योंकि समुद्र जल के अंदर अशुद्धियां होती है, इस वजह से उसका क्वथनांक है कम होता है। तो ये एक वजह है समुद्र जल के क्वथनांक कम होने की। फिर आता है पदार्थ के बाद में अगर अधिक ऊंचाई पर क्या हो जाता है? क्वथनांक कम हो जाता है। यही कारण है कि अधिक ऊंचाई पर जल का क्वथनांक है 100 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है और भोजन को पकने में अधिक समय लगता है। तो अगर हम पहाड़ पे जाके भोजन बनाएंगे तो ज्यादा समय लगेगा। फिर है गलनांक। गलनांक क्या होता है? यह वह तापमान है जिस पर कोई पदार्थ अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदल जाता है, तो वो कहलाता है गलनांक। जबकि क्वथनांक की परिभाषा हमने क्या देखी है? क्वथनांक होता है जिसमें कोई पदार्थ है द्रव अवस्था से वाष्प में बदलता है, क्वथनांक कहलाता है। जैसे जल है और कोई ठोस से द्रव में बदलेगा तो वो कहलाएगा हमारे पास में गलनांक। जैसे कि लोहे को हम गलाते हैं। बर्फ का गलनांक 0 डिग्री सेल्सियस होता है। अशुद्धता की स्थिति में यह कम हो जाता है। तो जो गलनांक होते हैं अशुद्धता अगर हम मिला देते हैं उनमें तो वो कम होता है, जबकि क्वथनांक के अंदर अशुद्धता मिलाते हैं तो क्वथनांक भी कम होता है, गलनांक भी कम होता है। अब देखते हैं परमाणु, अणु और तत्व। परमाणु एक पदार्थ का सबसे छोटा कण होता है जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है लेकिन मुक्त अवस्था में कभी नहीं रह सकता। परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों होते हैं, यानी तीनों से मिलकर परमाणु बना होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है नाभिक के अंदर पाए जाते हैं, यानी परमाणु के केंद्रक में पाए जाते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन है नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। परमाणु मिलकर अणु का निर्माण करते हैं। अणु से यौगिक, यौगिक से तत्व, इस तरीके से श्रृंखला बनती जाती है और अंत में मानव बन जाता है। तो परमाणु मिलकर अणु का निर्माण करते हैं, जो पदार्थ का मुक्त अवस्था में पाया जाने वाला सबसे छोटा कण है। समस्थानिक और समभारी क्या होते हैं? समस्थानिक में प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, यानी परमाणु क्रमांक है वही प्रोटॉनों की संख्या होती है। तो प्रोटॉनों की संख्या परमाणु क्रमांक के समान होती है, वो कहलाते हैं समस्थानिक। जैसे लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या परमाणु भार क्रमांक प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या से भिन्न होती है। तो परमाणु भार होता है उससे न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। जैसे कि 111 की पावर 1 है तो ये इसे लिख सकते हैं 1h2। तो 1h1 और 1h2 ये क्या है? दो समस्थानिक है। दूसरा है समभारी। समभारी में परमाणु भार समान लेकिन परमाणु क्रमांक भिन्न होता है। समस्थानिक में परमाणु क्रमांक समान होता है, परमाणु भार भिन्न होता है। समभारी के अंदर परमाणु भार समान होता है लेकिन परमाणु क्रमांक भिन्न होता है। जैसे कि 18 आर्गन 40, तो ये सेम है। यहाँ पर आर्गन 14, 19 पोटेशियम 14, तो पावर 14 है, सेम है। तो ये क्या कहलाएगा? समभारी। आयु का निर्धारण कैसे किया जाता है? जैसे कोई रेडियो कार्बन है उसकी आयु का निर्धारण कैसे किया जाता है? रेडियो कार्बन है
जैसे रेडियो कार्बन का उपयोग किसकी आयु निर्धारण करने के लिए करते हैं हम? लकड़ी है, लकड़ी की आयु का कैसा पता चलेगा? रेडियो कार्बन से पता करते हैं। आयु निर्धारण का उपयोग लकड़ी, पशु जीवाश्म आदि जैसे कार्बन युक्त पदार्थों की आयु निर्धारित करने के लिए रेडियो कार्बन का प्रयोग करते हैं। तो यूरेनियम आयु निर्धारण का प्रयोग पृथ्वी, खनिज, चट्टान आदि की आयु बताने के लिए हम यूरेनियम आयु निर्धारण का प्रयोग करते हैं। और मनुष्य की आयु निर्धारण के लिए हम वर्ष का उपयोग करते हैं। बैटरी क्या है? बैटरी वह उपकरण है जिसका उपयोग रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने के लिए किया जाता है। दो प्रकार की हमारे पास में बैटरियां होती हैं। एक होती है प्राथमिक बैटरी, प्राइमरी सेल कहते हैं इसको, नॉन रिचार्जेबल, यानी इसको चार्ज नहीं कर सकते। जैसे कि सेल बैटरी, घड़ियों में जो सेल यूज किए जाते हैं वो प्राथमिक बैटरी के उदाहरण है। गैल्वेनिक सेल के रूप में कार्य करती है, जैसे कि शुष्क सेल, पारद सेल है, ये प्राथमिक बैटरी के उदाहरण है। द्वितीयक बैटरी होती है रिचार्जेबल, यानी गैल्वेनिक और वोल्टिक दोनों सेल के रूप में ये कार्य करती है द्वितीयक बैटरी। उदाहरण के लिए लेड एसिड बैटरी है, निकल है, क्रोमियम बैटरी है जो आजकल यूज की जाती है। फोटोवोल्टिक के अंदर बैटरी यूज की जाती है, वो द्वितीयक प्रकार की बैटरी होती है, यानी उनको रिचार्ज कर सकते हैं, जैसे घरों में बैटरियों में यूज करते हैं। फिर है संचारण। संचारण क्या होता है? जंग होता है, यानी इसको जंग भी कह सकते हैं। संचारण को लोहे को लगती है जंग। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जंग के अंदर क्या होता है? ऑक्सीजन की उपस्थिति में वातावरणीय प्रभाव द्वारा धातु की सतह का क्षय होना स्टार्ट हो जाना है, संचारण होना स्टार्ट हो जाता है। यह एक विद्युत रासायनिक अभिक्रिया है संचारण। जब लोहा वायु में रखा जाता है तो लोहे की सतह पर हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड के कारण जो लोहे की सतह है भूरी पड़ जाती है। हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड का फार्मूला क्या है? Fe2O3H2O, जिसे जंग भी कहते हैं। तो ये जंग का भी फार्मूला है। इसको कैसे लिखेंगे हम? इसे लिखेंगे हम Fe2, इस तरीके से आएगा। फिर यानी Fe के 2 अणु हैं, ऑक्सीजन के 2, ऑक्सीजन के 3 है, ऑक्सीजन के यहाँ पर 3 है, Fe2O3, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम H2O से। तो ये बन जाता है हमारे पास में जंग का फार्मूला, जिसे हम कहते हैं हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। चांदी की सतह सिल्वर सल्फाइड के कारण काली हो जाती है। तो चांदी की सतह काली क्यों पड़ जाती है? सिल्वर सल्फाइड के कारण। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है एग्जाम में, और ये भी पूछ लिया जाता है। फिर नवीकरणीय और गैर नवीकरणीय प्राकृतिक स्रोत होते हैं। कौन से नवीकरणीय होते हैं, कौन से गैर नवीकरणीय होते हैं? नवीकरणीय स्रोत बड़े पैमाने पर उपलब्ध हैं, जैसे कि कभी खत्म नहीं होने वाले हैं, जैसे कि वायु है, सूर्य का प्रकाश है, नवीकरणीय स्रोत है, जिन्हें रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स भी कहते हैं। सबसे पहले देखते हैं कुछ ईंधन है हमारे पास में और उनके घटक, ये बाद में देखते हैं, पहले इनको पढ़ लेते हैं। गैर नवीकरणीय स्रोत सीमित मात्रा में उपलब्ध है, जैसे कि कोयला है, गैर नवीकरणीय स्रोत है। खनिज, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस है, ये खत्म हो जाते हैं, टाइम के रहते हैं, तो ये गैर नवीकरणीय स्रोत है। ईंधन क्या होता है? वे पदार्थ जो दहन के फलस्वरूप ऊष्मा या प्रकाश उत्पन्न करते हैं, ईंधन कहलाते हैं। एलपीजी के रिसाव का पता लगाने के लिए या इसमें एक खराब गंध वाली पदार्थ एथिल मरकैप्टन मिलाया जाता है, क्योंकि एलपीजी गंधहीन होती है। एलपीजी हमारी होती है उसके वो गंधहीन होती है, तो अगर वो लीक होती है तो हमें पता नहीं चलता है। इसलिए हम एलपीजी के अंदर एथिल मरकैप्टन मिलाते हैं, ताकि वो लीक हो तब हमें पता चल जाए। तो ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एलपीजी में एथिल मरकैप्टन क्यों मिलाया जाता है। फिर कुछ ईंधन है, कुछ घटक है उनके, जैसे कि वाटर गैस है। वाटर गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, इन दोनों की संरचना से बनती है। कोयले पर वाष्प प्रवाहित करने में इसका स्रोत है, कि कोयले को वाष्प प्रवाहित की जाती है तब ये वाटर गैस उत्पन्न होती है। दूसरा है प्रोड्यूसर गैस।
कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन से मिलकर बनती है प्रोड्यूसर गैस। कोयले पर थोड़ी वायु प्रवाहित करके हम इसको उत्पन्न कर सकते हैं। फिर कोल गैस है, हाइड्रोजन, मेथेन, एथिलीन, एसिटिलीन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन, ये इस ईंधन की संरचना है कोल गैस की। अधिक आसवन द्वारा इसको प्राप्त किया जा सकता है। फिर है हमारे पास में गैस, जैसे प्राकृतिक गैस है मेथेन प्लस एथेन दोनों। मेथेन प्राकृतिक गैस में होती है 83%, बाकी एथेन होती है, पेट्रोलियम से प्राप्त की जाती है। द्रवित पेट्रोलियम गैस है एलपीजी, ये ब्यूटेन 95% होता है इसके अंदर, ये भी पेट्रोलियम से प्राप्त की जाती है। और एक संपीड़ित प्राकृतिक गैस है सीएनजी, इसके अंदर मेथेन होता है 95%। और द्रवित पेट्रोलियम के गैस के अंदर भी हम मेथेन ब्यूटेन उपयोग करते हैं 95%। इसके अंदर सीएनजी के अंदर 95% मेथेन यूज करते हैं, गाड़ियों में यूज की जाती है, पेट्रोलियम से प्राप्त किया जाता है। बायोगैस और गोबर गैस है, इसमें मेथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये सारे तत्व होते हैं, यानी इनसे मिलकर बनी होती है। कार्बनिक अपशिष्ट से प्राप्त की जाती है। अब होते हैं भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। क्या होते हैं? भौतिक परिवर्तन वे परिवर्तन होते हैं जो भौतिक गुणों जैसे कि रंग, कठोरता, घनत्व, गलनांक, बिंदु आदि को प्रभावित करते हैं, लेकिन पदार्थ की संरचना और रासायनिक गुणों को प्रभावित नहीं करते। एक भौतिक परिवर्तन अस्थायी, जबकि एक रासायनिक परिवर्तन है वो अस्थायी होता है। तो भौतिक परिवर्तन क्या होता है? स्थायी होता है, ये अस्थायी की जगह स्थायी है, जबकि रासायनिक परिवर्तन है वो अस्थायी होता है। रासायनिक परिवर्तन को हम वापस प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि जो भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन में जो मेन फंडा होता है, तो भौतिक परिवर्तन को हम अस्थायी परिवर्तन कह सकते हैं, ये बात सही है, लेकिन रासायनिक परिवर्तन है वो अस्थायी नहीं होता है। रासायनिक परिवर्तन हो जाता है, अस्थायी परिवर्तन होता है। तो प्रूफ के लिए हम देखें कि रासायनिक परिवर्तन अस्थायी होता है, अस्थायी होता है, जैसे कि भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण बताए गए हैं। तो यहाँ पर जो भौतिक परिवर्तन है वो अस्थायी है या प्रतिवर्ती है, यानी कि वापस हम उसको प्राप्त कर सकते हैं। जबकि रासायनिक परिवर्तन क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन स्थायी परिवर्तन होता है, इसमें एक से अधिक पूरी तरीके से नया पदार्थ बन जाता है, इसलिए ये स्थायी परिवर्तन होता है। अब देखते हैं भौतिक परिवर्तन के और उदाहरण हम देखें, जैसे कि क्रिस्टलीकरण है, उदरपातन है, क्वथनांक, गलनांक, बाष्पीकरण, पेड़ों का कटाव है, चीनी या नमक का पानी में घुलना। चीनी या नमक का पानी में घुलना भी भौतिक परिवर्तन ही माना जाता है, रासायनिक परिवर्तन नहीं माना जाता। रासायनिक परिवर्तन पदार्थ की संरचना के साथ उनके गुणों में परिवर्तन आ जाता है, फलस्वरूप नए पदार्थ का निर्माण होता है रासायनिक परिवर्तन में। तो जैसे ईंधन का जलना रासायनिक परिवर्तन है, मोमबत्ती या कागज का जलना, जल का विद्युत अपघटन रासायनिक परिवर्तन है, प्रकाश संश्लेषण, फलों का पकना, ये सभी रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है। कोयला एक वनस्पति पदार्थों के कार्बनिक द्वारा प्राप्त किया जाता है, विभिन्न रूप में पाया जाता है, जैसे पीट है 60% कोयला है, लिग्नाइट भूरा कोयला होता है 70% कोयला होता है इसके अंदर, पीट, लिग्नाइट। फिर बिटुमिन 60 से 80% कोयला होता है। उसके बाद में एंथ्रेसाइट कोयला है 90% कोयला होता है। हमारे यहाँ पर भारत के अंदर हम ज्यादातर बिटुमिन कोयला यूज करते हैं। फिर है ज्वाला के 3 भाग होते हैं, आंतरिक भाग, मध्य भाग और बाहरी भाग। जो न जलने वाले कार्बन के कणों की उपस्थिति वाला काला होता है, इसका तापमान सबसे कम होता है, तो आंतरिक भाग होता है तो सबसे कम होता है। मध्य भाग होता है ईंधन के अपूर्ण दहन के कारण पीला होता है मध्य भाग, और बाहरी भाग होता है यह पूर्ण दहन के कारण नीला होता है, और यह सबसे गर्म होता है। सोनारों द्वारा सोने को गलाने में इसी भाग का प्रयोग किया जाता है, जो बाहरी भाग होता है ज्वाला का। यानी जब हम कभी दीपक जलाते हैं तो देखते हैं उसमें 3 ज्वालाएं होती हैं, या कभी लकड़ी को जला जाता है तो उसके अंदर 3 ज्वालाएं प्रफुल्लित होती हैं। वो हम देखते हैं कि ये 3 ज्वाला किस तरीके से है।
ये हो गया हमारा मध्य भाग। उसके बाद में दूसरा अगर हम ज्वाला जलाएंगे तो एक हम ले लेते हैं, ये हो गया आंतरिक भाग। इसके बाद में ले लेते हैं ये वाला हो गया हमारा मध्य भाग ज्वाला के अंदर। और तीसरा हम ले लेते हैं जो नीला है, ये हो जाता है हमारा बाहरी भाग। तो बाहरी भाग है जो सबसे गर्म होता है, अंदर का भाग है वो सबसे कम होता है। और ज्वाला को इस तरीके से देखा भी देते हैं। अब है अग्निशामक। अग्निशामक क्या होता है, इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार। पानी आग बुझाता है क्योंकि वह वाष्पित होता है। ज्वलनशील पदार्थों के चारों ओर की वाष्प ऑक्सीजन की आपूर्ति को बंद कर देती है। इस प्रकार जलने की प्रक्रिया समाप्त हो जाती है। तो ये क्या करता है अग्निशामक के अंदर, इसलिए आग बुझाता है क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड देता है या कोई गैस है वो देता है, तो वहां पर ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, यानी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति कर देता है। क्योंकि जब ये वाष्पित होता है तो ज्वलनशील पदार्थ के चारों ओर वाष्प ऑक्सीजन की आपूर्ति को बंद कर देता है। तो ऑक्सीजन नहीं आएगी, ऑक्सीजन ही नहीं होगी तो आग नहीं जलेगी। तो जलने की प्रक्रिया को ऑक्सीजन को खत्म करके समाप्त कर देता है अग्निशामक। बिजली या तेल, पेट्रोल की आग के मामले में पानी का उपयोग अग्निशामक के रूप में नहीं किया जाता। अगर बिजली जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी में आग लगी है या पेट्रोल या तेल में आग लगी है तो हम पानी का उपयोग नहीं करते हैं, क्योंकि पानी बिजली का सुचालक होता है और तेल से भारी होता है, इसलिए तेल उसके ऊपर तैरता रहता है और जलता रहता है, इसलिए हम पानी का उपयोग नहीं करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो अम्ल के साथ बेकिंग सोडे की क्रिया करती है, अम्ल के साथ बेकिंग सोडे की अभिक्रिया से उत्पन्न होती है कार्बन डाइऑक्साइड। इसका उपयोग बिजली व तेल की आग को बुझाने के लिए किया जाता है। पेट्रोल की गुणवत्ता ऑक्टेन संख्या और डीजल की गुणवत्ता सेटेन संख्या के रूप में मापी जाती है। तो ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि पेट्रोल को किस में मापा जाता है, ऑक्टेन संख्या में, और डीजल को सीटेन संख्या में। माचिस की तिल्ली में एक छोर पर एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोराइड का मिश्रण होता है। बॉक्स के किनारों पर पिसा हुआ कांच एवं फास्फोरस का मिश्रण होता है। तो जो माचिस के अंदर तिल्ली होती है, तिल्ली में होता है एक छोर पर जो लगा होता है हम देखते हैं वो है एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोराइड का मिश्रण है। और जो जलाने के लिए उपयोग करते हैं, जैसे कि ये माचिस है, तो इस माचिस के अंदर जो साइड वाला सेक्शन होता है, यहाँ पर जो सेक्शन होगा साइड वाला सेक्शन, यहाँ पर हम उपयोग करते हैं कांच व फास्फोरस का मिश्रण। और अंदर जो तिलिया होती हैं, इस तरीके से जो तिलिया होती हैं माचिस के अंदर, उनमें हम यूज करते हैं एंटीमनी सल्फाइड और पोटेशियम क्लोराइड। अम्ल, क्षार और लवण। अम्ल क्या होते हैं? ये भी पदार्थ होते हैं जिनका स्वाद खट्टा होता है। ये नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं अम्ल, यानी नीला लिटमस पत्र हम डालें इसमें तो उसको लाल कर देते हैं अम्ल, तो उससे अम्लता का पता चल जाता है। फिर देखते हैं अम्ल के बाद में क्षार। अम्ल का एक उदाहरण देखें कि ये जलीय विलयन में विद्युत के अच्छे चालक होते हैं अम्ल। जलीय विलयन के अंदर अचार को सदैव कांच के जार में रखा जाता है, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला अम्ल धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस का निर्माण कर लेता है, इसलिए हम इसको हमेशा कांच के जार में ही रखते हैं। फिर है क्षार। क्षार का काम आता है, क्षार वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में कड़वे होते हैं। और दूसरा, ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं। जैसे कि अम्ल क्या करता था, अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता था। जैसे कि अम्ल है यहाँ पर, ये नीले को लाल करता है, तो क्षार क्या करेगा, लाल को नीला कर देगा, यानी उसका विपरीत काम करता है। ये अम्ल और क्षार विलयन में विभिन्न रंग देते हैं। लवण क्या होते हैं? लवण उदासीन होते हैं, ना अम्ल होते हैं ना क्षार होते हैं। पीएच अम्लता और क्षारकता की माप की इकाई यहाँ पर
होती है। पीएच के अकॉर्डिंग हम देख सकते हैं कि कोई तत्व अम्ल है या क्षार है। अकार्बनिक और कार्बनिक रसायन क्या होते हैं? अकार्बनिक और कार्बनिक रसायन में सबसे पहले है कार्बन डाइऑक्साइड। यह कार्बन का एक अम्लीय ऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड। इसका प्रयोग हरे पौधे द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किया जाता है। यह ज्वलन की क्रिया में सहायक नहीं होती है कार्बन डाइऑक्साइड। वायु और हमारी श्वास में कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाई जाती है। इस प्रकार जब चूने के पानी को खुली वायु में रखा जाता है, जब हम चूने को पानी में को खुली वायु में रखते हैं तो हम अपनी श्वास प्रवाहित करते हैं तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। तो वो किस वजह से होता है? जब हम चूने के पानी को खुली वायु में रखते हैं और जब अपनी श्वास उसमें देते हैं तो वो ऑक्सीजन से क्रिया करके चूने का पानी दूधिया हो जाएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है? यह वायु का उदासीन ऑक्साइड है। कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के प्रति जो साक्षरता है 200 गुना अधिक होती है इसकी, कार्बन मोनोऑक्साइड की ऑक्सीजन की तुलना। कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि एक विषैली गैस है, तो इसके कारण वातावरण में लोग ऑक्सीजन की कमी के कारण जब कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो मर भी जाते हैं। एक गैर हवादार कमरे में जलती हुई आग के साथ सोना खतरनाक होता है, क्योंकि आग कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्माण करती है। इसलिए अगर कोई कमरा बंद है और उसके अंदर से हवा नहीं निकल रही है बाहर, तो इंसान के मरने की संभावना रहती है, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड की गैस की संभावना बढ़ जाती है, वो ऑक्सीजन को रोक देती है और इंसान की मृत्यु हो जाती है। प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्राइड CaSO4 मल्टीप्लाई 1/2H2O। इसे जिप्सम ऑफ कैबिनेट कैल्शियम सल्फेट हाइड्रोक्साइड भी कह सकते हैं। 373 K पर गर्म करके इसको प्राप्त किया जाता है। यानी इसको हम कैसे प्राप्त करते हैं? जिप्सम कैल्शियम सल्फेट हाइड्रोक्साइड से इसको प्राप्त किया जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस को। क्योंकि जब हम कैल्शियम सल्फेट हाइड्राइड को 373 K पर गर्म करते हैं तो हमें ये प्राप्त होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस में पानी मिलाने पर यह एक कठोर ठोस में बदल जाता है, जिसे जिप्सम कहा जाता है। इस प्रकार इसका प्रयोग टूटी हुई हड्डियों के फ्रैक्चर में, खिलौनों के निर्माण में, सजावट की सामग्रियां